अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं प्यारे दोस्तों? मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। आपका प्यारा दोस्त हकीम हाफिज सरफराज अहमद नईमी आपकी पेशी खिदमत में एक दफ़ा एक नई वीडियो के साथ में फिर हाजिर हुआ हूँ। प्यारे दोस्तों, कुछ मेरे प्यारे दोस्तों का मुझसे कुछ सवाल है कि हज़रत हम लोग हर दवा खा चुके हैं, बहुत से हकीमों की भी और बहुत से डॉक्टरों की भी, लेकिन गले को लेकर हम जो है बहुत ज़्यादा परेशान हाल है, जिससे हमारे गले में खराश बहुत ज़्यादा रहा करती है और हल्की फुल्की खांसी कभी ख़त्म नहीं हुआ करती। तो उन्हीं प्यारे दोस्तों से मैं आज गुजारिश ये करूँगा कि अगर वो डॉक्टरों का इलाज कर चुके हैं, हकीमों से भी इलाज कर चुके हैं और उनके गले की खराश ख़त्म नहीं हो रही, तो देखिए प्यारे दोस्तों, आपको मैं स्क्रीन के ऊपर एक दवाई दिखाता हूँ जिसका नाम है सोयालिन। ये सोयालिन है, इसमें गोल गोली आएंगी, 2 गोली सुबह और 2 गोली शाम को। और अगर ज़्यादा खराश अगर है आपके गले में तो 2 गोली सुबह, 2 गोली दोपहर को और 2 गोली शाम को, यानी कि दिन में 3 मरतबा आप इसको धीरे धीरे चूसा करें और चूसते समय आप ऊपर से पानी ना पिया करें। सुमा अल्हम्दुलिल्लाह, कितनी ही पुरानी आपके गले में खराश है, गले और खांसी आपको रहा करती है, सुमा अल्हम्दुलिल्लाह इसके खाने से, इसके चूसने से आपके गले की खराश हमेशा हमेशा के लिए सुमा अल्हम्दुलिल्लाह ख़त्म हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, बने रहिए अपने प्यारे दोस्त हकीम हाफिज सरफराज अहमद नईमी के साथ में एक अगली वीडियो गले के वर्म की शिकायत से और आवाज़ को बैठने के ताल्लुक से आपकी पेशे खिदमत में लेकर फिर हाजिर होता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।